अगर आपको भी मोहब्बत है हिजाब से, नकाब से, घूंघट से, तो ये वीडियो रुकना नहीं तो चाहिए। आपका तो कुछ नहीं बिगड़ेगा, पर आने वाली पीढ़ियां, शेयर करो जल्दी आने वाली परंपराएं सब ध्वस्त हो जाएंगी। घूंघट होना चाहिए, बताइए होना चाहिए या नहीं? सही बात है, बिल्कुल। अगर बहू आई है तो घूंघट होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? और अगर नहीं होना चाहिए तो अपने मोबाइल पे से कवर निकाल कर फेंक हाँ, दो। बात आप सही है, बिल्कुल। जब मोबाइल पर कवर लग एक सकता है 20,000 तो भाई के मोबाइल में घूंघट कवर क्यों? लगा सकते हो, तो फिर अपनी बहू बेटियों के सिर पर घूंघट क्यों नहीं होना चाहिए? उनको भी पर्दे में रहना चाहिए, उनकी भी रक्षा होनी चाहिए, तो कर दो दबा कर उनको भी वीडियो को सम्मान शेयर। होना चाहिए।